अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू पाक मोटर ऑफिशियल। आज हम आपके लिए दो बाइक लेके आए हैं, तो दोनों 1 to 5 हैं, सेम नंबर के साथ मौजूद है। उमर आपको इनकी डिटेल्स बताते हैं। ये वाला जो है ये 2017 मॉडल है और वो वाला 2020 मॉडल है। दोनों के नंबर सेम है और दोनों की टैंकी टापे चेंज किए हुए हैं और दोनों में टायर भी इंस्टॉल किए हुए हैं न्यू, जिसमें ये अगला 6 प्लाई का टायर डला हुआ है और पिछला 8 का, और इस वाले में 4 का प्लाई का डला हुआ है टायर और पिछले वाला 6 प्लाई का टायर डला हुआ है। मेरे ख्याल से सीट भी चेंज है दोनों की। दोनों की सीट भी चेंज है, इसकी कवर चेंज है, उसकी सीट चेंज है, क्योंकि इसकी सीट बहुत हार्ड आ रही थी, जिसकी वजह से सीट भी हमने चेंज की है। नसीब आपको क्रॉप करके भी दिखा दें दोनों की शाइन वगैरह, क्योंकि ये 2017 मॉडल है, ये 2020 मॉडल है। और नंबर इनको भाई ने दोनों को सेम ही लगवाया है, चेक कर सकते हैं आप। 603 603 बैक साइड से भी दिखा दो। और अभी एक और बाइक आ रहा है 70 में, जो असीब का होगा, उसमें भी 603 नंबर होगा। ये टॉपे पे मेरे ख्याल से जीन का कपड़ा लगवाया हुआ है या क्या चीज़ है? इसका कपड़ा लगाया हुआ है और ये सही है, मोनोग्राम काफ़ी अच्छी हैं। मेरे ख्याल से जो 1 to 5 में नेगेटिव पॉइंट आता है वो इसके बैक शॉट हैं, वो इसके बैक शॉक्स हैं जो काफ़ी हार्ड होते हैं। हाँ, ये इसके शॉक हार्ड आए हैं। बाकी ये पिक वगैरह में किसी बाइक को करीब नहीं आने देता। VBR हो गया, सुजुकी GS 150 हो गया, बस ये है वाइब्रेशन इसकी थोड़ी ज़्यादा है। बाकी तो लड़कों के लिहाज से ये बाइक बहुत अच्छा है। मेरे ख्याल से इसकी बैकलाइट भी चेंज है, जो 2013 मॉडल 1 to 5 में आती है। हाँ, ये वो चेंज कराई हुई है लुक के लिए। सही हो गया। ये जो टायर है ये डायमंड का टायर इंस्टॉल किया गया है 8 प्लाई में, और इस वाले में चीते का टायर है। बाकी जो मुझे सबसे नेगेटिव पॉइंट लगा है 1 to 5 में, वो इसका सेंसर है जो ब्लैक कोटेड में किया गया है। मगर ये इसका फ़ायदा है ना, जो पुराना आता था लोग लुक के लिए तो वो लगा लेते थे, मगर उसमें पाँव जल जाता था किसी का, कोई बच्चा आ गया करीब, तो इसके साइड इफेक्ट भी थे काफ़ी। तो मेरे ख्याल से जल्दी कोल्ड भी हो जाता है। हाँ, ये हो जाता है, मगर इसके लिए आजकल आफ्टर मार्केट स्प्रे एक आ रहा है, तो स्प्रे मारे तो अच्छी कंडीशन में हो जाता है। अभी जिस तरह देखें आप, ये वो रफ हुआ हुआ है, तो इसको क्रॉप करके दिखा दें सीवी। अब तो इसके ऊपर पट्टियाँ भी आ रही हैं, लोगों जो डिज़ाइन के लिए लगवा लेते हैं, ब्लू रेड जो भी आ रही हैं, मगर अच्छा ऑप्शन यही है बंदा स्प्रे करवा ले। सही हो गया। और इसकी ये पथरी भी मैंने चेंज करवाई थी, ब्लू में इंस्टॉल करवाई थी। ये मेरे ख्याल से अराउंड मुझे 600-700 की कॉस्ट। एक मेन चीज़ जो है इस बाइक की वो ये है कि इसकी पिक तो काफ़ी अच्छी है, मगर ये इसमें जो वाइब्रेशन इतनी ज़्यादा है कि आप इस पर ऑफ रोडिंग नहीं कर सकते हैं। और इसके सस्पेंशन भी ना, जो बैक वाले हैं काफ़ी हार्ड हैं, फ्रंट वाले तो मेरे काफ़ी नरम है। मैं आपको चेक भी करवा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं। अब आप कह रहे होंगे कि 1 to 5 के शौक हैं या किसके हैं, तो मैं स्टैंड पे लगा दूँ। बाकी जो मुझे तो काफ़ी बाइक पसंद आया, इसको भी काफ़ी पसंद आया, इसलिए हमने रखा हुआ है। बाकी 1 to 5 की ना मेंटेनेंस ये बाइक काफ़ी मांगता है, जैसे कि अभी आपको बता भी देगा। जैसे सुजुकी है, उसको ऑफ रोडिंग भी कर लें, ऑन रोडिंग भी कर लें। ये मेरे ख्याल से आपको शॉर्ट राइड्स के लिए रखना चाहिए, दूसरे बाइक आपको रखने चाहिए अगर आप तो ऑफ रोडिंग अगले जो शौक हैं वो आवाज़ कर जाते हैं, बाकी पिछले भी ना आवाज़ कर जाते हैं। बैरिंग भी मेरे ख्याल से बैरिंग भी आवाज़ कर जाते हैं, तो इसके जापानी बैरिंग भी ना अच्छे खासे एक्सपेंसिव होते हैं, और जो दूसरे नॉर्मल बैरिंग है, जो पाकिस्तानी बैरिंग जो खिलाते हैं, वो उसका फ़ायदा नहीं है। वो तकरीबन 15 से 20 दिन में दोबारा आवाज़ करना शुरू कर देते हैं। अच्छा, मेरे ख्याल से बाइक ऑयल भी काफ़ी तो ये ऑयल कम करना शुरू कर देता है। ये 1 to 5 में थोड़ा इशू है, वरना तो नॉर्मल बाइक आप 800-900 पे चेंज कर रहे हैं ऑयल, तो कोई इशू नहीं है इसमें। अच्छा व्यूअर्स, अभी एक और हमारी वीडियो आएगी जिसमें हम कंपेयर करेंगे होंडा 1 to 5 को और चाइना 1 to 5 को। जरूर हम करेंगे मेरे ख्याल से इंशाल्लाह। अगर आपको ये वीडियो पसंद लगी हो तो आप इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक जरूर कर लें, और बेल आइकन के भी बटन को प्रेस कर लें। अभी हम आपको इन दोनों बाइक्स की साउंड सुनाते हैं और उसके बाद इसकी पिक चेक कराते हैं दोनों की। एंड कर चलो।